शेर और चुहा जंगल में एक घना पेड था, जिसके नीचे एक विशाल शेर सो रहा था एक ननहा चुहा खेलते खेलते शेर के उपर चड़ गया और उसकी नाक पर कूद गया शेर जाग उठा और अपने विशाल पंजो से चुहे को पकड़ लिया चुहे ने डर के मारे कापते हुए कहा, मुझे माफ कर दो, हे जंगल के राजा क्रिपिया मुझे छोड़ दो, एक दिन मैं आपकी मदद करूँगा शेर हसा और बोला, तू इतना छोटा है, तू मेरी क्या मदद करेगा लेकिन फिर भी शेर ने चुहे को छोड़ दिया कुछ दिन बाद, शेर जंगल में घूमते घूमते एक शिकारी के जाल में फंस गया उसने जोड़ जोड़ से दहाड़ा, लेकिन कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया तभी वहां से वही छोटा चुहा गुजरा और शेर की दहाड सुनी चुहे ने तुरंट अपने नुकीले दान्तों से जाल को काटना शुरू किया थोड़ी ही देर में शेर आजाद हो गया शेर ने कृतग्यता से कहा आज तुमने साबित कर दिया कि छोटे से छोटे प्राणी भी बड़े काम कर सकते हैं चुहे ने मुस्कराते हुए कहा मुझे खुशी है कि मैंने आपकी मदद कर सकी इस घटना के बाद शेर और चुहा अच्छे दोस्त बन गए और उन्होंने सिखा कि सची मित्रता आकार और शक्ती नहीं देखती सीख कोई भी कितना भी छोटा हो उसे कम मत समझो मदद करने का अवसर कभी भी और किसी से भी मिल सकता है